हेलो क्यूटीज़, मैंने मंगाया मीशो से ये कोरियन वाटर बॉटल जो काफ़ी ज़्यादा क्यूट है और मुझे आज रिसीव हुआ है। ये बॉटल्स इस समर सीज़न आपके काफ़ी ज़्यादा काम आएगी। ये बॉटल्स पैक ऑफ 6 के हैं। बॉटल्स भी एकदम पेस्टल कलर की है, बहुत ज़्यादा क्यूट है। आप इसे ज़रूर ले सकते हो। मुझे ये प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। इसकी प्लास्टिक की क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अगर आपको इस बॉटल की लिंक चाहिए तो मुझे कमेंट फॉर लिंक लिख देना। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, बाय।